कल से शुरू होने वाले संसद के अधिवेशन में 57 नए विधेयक रखे जाने की आशा है। This episode is going to be so much fun. I just hope by the end of it I don't have to run, because this is a man whose professionalism is of top grade, and if I can't match it, then I should be truly afraid. Media personality, creative mentor, voice artist and more. One of the most celebrated voices in the country, also the voice of the Metro. His knowledge is vast, he's like an encyclopedia, fondly referred to as the Golden Voice of India. I look forward to this chat with great ardor. Welcome to the show, dear father. There'll be discussions, there will be chats, mental combustion, at the drop of a hat. Some topics can be so vast, mind blast. We'll keep it quick, we'll keep it fast. Podfast with Dishant. Hello and welcome to Podfast. Today is a very, very special episode for me. Not only is my father the guest today, but he's also my guru, my teacher, my mentor. Whatever little I know, I have learned from him. He has passed down an ocean of knowledge and I've kept a few drops for myself. Wow, what a line, wow. Anyway, welcome to the show, Dad. You're downstairs and I'm upstairs, but today you're upstairs and I'm downstairs, and now I'm wondering why I shared that useless piece of information, but welcome to the show. How are you? Very well. Aur beta, tera baap hu to main to upar hi rahunga. Pow. Ye to maan ke chal. Mujhe nahi lagta ki maine tujhe koi formally kuch sikhaya ho, lekin tune mujhe dekh kar sikha. I really liked it. Thank you. ये compliment देने की आपकी खासियत है that you first you burnt me, then you complimented me, and I hope I can carry forward this wit also. But anyway, Dad, since this series is called Podfast, I'll come right to the topic. You being a media veteran, a celebrated media personality of the country, what is your advice to today's news channels? ये जो चलन चल पड़ा है इस वक्त broadcasting का, news broadcasting का, ये बहुत दिन तक अब टिकने वाला नहीं है, क्योंकि जो इसमें कमी आती जा रही है वो कमी देखने वालों की इस तरह से हो रही है कि एक पर्टिकुलर जनरेशन है जो तुम्हारी उम्र के लोग हैं, वो जिनको ज्यादा जरूरत है करंट अफेयर्स के साथ जुड़े रहने की, वो अब दूर हो रही है, बिकॉज नाउ दे डोंट वॉन्ट टू गो थ्रू दिस ट्रैश वेरी फ्रेंकली, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट. मैं ये नहीं कहता कि हमारा जमाना बहुत ही सिंपल था इसलिए वो अच्छा था, लेकिन ये कुछ ज्यादा हो गया. आपने बहुत सही चीज बोली दैट हम हट रहे हैं न्यूज से, बिकॉज इट हैज बिकम द क्विकेस्ट रूट टू डिप्रेशन. मुझे अगर कोई न्यूज या किसी स्टोरी के ऊपर पढ़ना है तो आई इंस्टेड ऑफ ओपनिंग अप अ न्यूज चैनल एंड गेटिंग बॉम्बार्डेड विद ऑल सॉर्ट्स ऑफ नॉनसेंस, आई विल सिलेक्टिवली सर्च फॉर दैट टॉपिक. एंड डैड, मैं एक चीज आपसे पूछना चाहता हूँ. जो भी आपको वैसे ऑन अ डेली बेसिस सो मेनी पीपल अप्रोच यू फॉर टिप्स फॉर एडवाइस, people who are aspiring to become journalists or news readers or news anchors, aapki unko ek moral standpoint se kya advice rahegi? What is anchoring basically? It's like a bridging, very frankly. Jo kuch ho raha hai, usko dekha, usko suna, without adding any opinion into it, aur uske baad aap tak pahuncha dena is anchoring basically. Main opinion ke liye audience pe chhodta hu ki unhe wo pasand aata hai ya nahi aata. अब आप 22 साल के एक बच्चे से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चाइना के ऊपर जो पॉलिसीज हैं वो सही हैं या नहीं सही हैं, अब उसका फर्ज ये बनता है कि एक फॉरेन मिनिस्ट्री में ये पॉलिसीज को अपनाया गया, चाइना तक पहुंचाया गया, अब ये आपके विजडम के ऊपर है कि आपको ये पॉलिसीज पसंद आई या नहीं आई. लेकिन इससे पहले कि मुझे पसंद आए या ना पसंद आए, उस 22 साल के बच्चे ने या 20 साल के बच्चे ने मुझ पे थोप दिया कि नहीं, आप जो बात मैं कह रहा हूं उसे पसंद करिए. देन द टाइम कम्स व्हेन आई गेट डिसइंटरेस्टेड, यू नो, लाइक व्हेन वी यूज्ड टू रीड न्यूज, उस वक्त ये कहा जाता था, माँ बाप ये कहते थे कि बेटा अगर आपने अपनी लैंग्वेज में सुधार करना है, आपने अच्छा बोलना सीखना है और आपने एक अच्छा इंसान बनना है तो इन लोगों को सुनिए. और क्या होता था कि एक 80 साल का जो ग्रैंड फादर है वो 14 इयर्स की अपनी ग्रैंड डॉटर के साथ बैठ के न्यूज देख सकता था. इट यूज टू बी सो क्लीन. नाउ एवरी पेरेंट कीप्स हिज फिंगर्स क्रॉस्ड और हर फिंगर्स क्रॉस्ड कि मालूम नहीं कि ये क्या कुछ बोल जाएं. हमारे देश में जब कोई रेप की घटना होती है, बलात्कार होता है, तो
वो तो एक बार होता है लेकिन चैनल्स उसे 40-40 बार करते हैं. दे ग्लोरीफाई द नेगेटिविटी, दैट्स द वर्स्ट थिंग यू नो. मतलब व्हाट्स हैपनिंग, इट्स डिस्गस्टिंग, इट्स एब्सोल्युटली डिस्गस्टिंग. साफ है कि सब टीआरपी की दौड़ में है इस वक्त. व्हाट्स हैपनिंग इज नॉट गुड फॉर द कंट्री, नॉट गुड फॉर द सोसाइटी. पीपल आर गेटिंग मेंटली सिक ऑल्सो कि यार यही हो रहा होगा. और इसको जब आप देखते हैं, एक घंटा देख लीजिए, तो आपका अपना बिहेवियर बदल जाता है, आपकी कन्फ्रंटेशंस डिफरेंट हो जाती हैं. देन लॉट ऑफ पीपल वॉच टेलीविजन न्यूज बिकॉज ऑफ एंटरटेनमेंट नाउ, राइट, एंड दे एंजॉय इट. इसीलिए मीम्स बनते हैं, स्वूप्स बनते हैं, आपने देखा होगा अभी इनका मजाक. थोड़े बहुत देखे मैंने लाइफ में. सो दैट नॉन सीरियसनेस जो न्यूज के प्रति आ गई, विच इज नॉट गुड फॉर द कंट्री एंड नॉट गुड फॉर द सोसाइटी ऑल्सो. I think you've very, very rightly said there are two sides of the coin. It's very important to show what's happening. It's very important to make people aware. But at the same time, don't glorify negativity. Don't glorify just for TRPs. Be responsible in how you even report something which is wrong or injustices around the world. But thank you so much, Dad. I really hope that young media professionals can learn from you, from your experience. And I hope that somehow things can get better. So ab humne ye ek serious aur intellectual topic discuss kar liya hai. Now let's come to some fun and games. So what I'm going to do is I'm going to play the rapid fire lightning bazooka round with you. It's it's like a rapid fire but with bazookas and lightning. Okay? Okay. So first, your favorite actor and actress. अब तुमने मेरे ऊपर बजूका चला ही दिया है और तो मैं भी बड़ा अच्छा जवाब देता हूँ. तो मैं कहूंगा गुड्डी मारुति और राजपाल यादव. आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग दैट. एंड फॉर ऑल ऑफ यू हु डोंट नो हु दैट इज, प्लीज गूगल इट, यू विल हैव अ गुड लाफ. लेट मी करेक्ट मायसेल्फ. माय फेवरेट एक्टर्स ऑफ कोर्स लाइक आई रियली लाइक नसीरुद्दीन शाह एंड शबाना आजमी. हाँ, अब दूसरा सवाल पूछो. क्या पूछ रहे थे तुम? अब दूसरा सवाल है, हु इज योर आइडल? योर आइडल, माय आइडल इज बेसिकली अमीन सियानी साहब. लवली. And your favorite dish? My favorite dish, Dishant. Anyway. अरे वाह! If you ask me, then my favorite dish is methi and aloo. And please, people don't laugh, but I love it. Laugh का पता नहीं, हम dinner में सफर जरूर करेंगे. But my last question for the rapid fire bazooka lightning round, or lightning bazooka, मैं खुद ही नाम भूल गया. Anyway, my last question is, what is your weirdest memory from your news reading days? हमारे जमाने में हर सैटरडे को एक सॉफ्ट स्टोरीज का हिस्सा होता था और उसकी जो फुटेज आती थी वो या तो बीबीसी से आती थी या यूएसआईएस से आती थी, यूनाइटेड स्टेट्स इंफॉर्मेशन सर्विस से. अभी तो बहुत सारे प्रैंक्स आ गए जो आप यूट्यूब में देखते हैं. एक बार मुझे कहा गया कि हिंदुस्तान को बड़ी खुशी है कि उन्हें गेंडा पाया गया. गेंडा एक्चुअली, अब आपने गेंडा, हाँ गेंडा इज अ राइनो, ओके, या हिप्पो कह लीजिए, राइनो कह लीजिए. One of the two. Either way, it's a big thing. Okay. Voluptuous animal. हाँ, तो कहते हिंदुस्तान को बड़ी खुशी है उन्हें गैंडा पाया गया. तो नेचुरली यू एक्सपेक्ट किया, मैंने बोल दिया कि आपको एक गैंडा पाया गया, एक क्लिप शो करेंगे उस गैंडे की. तो इतनी देर में आप अपनी शर्ट ठीक कर लेंगे. Right. तो कैमरामैन ने भी सोचा चलो अब फिल्म तो चली गई होगी. उसने मुझ पर जूम इन जूम आउट करना शुरू कर दिया और मैं गैंडे की डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ. So people actually thought कि साला यही गैंडा, इसे देख लो. And you know, like when I realized, oh, गैंडे की फिल्म तो चली नहीं है, मेरे पे ही कर रहा है. So I said, माफ कीजिएगा, मैं गैंडा नहीं हूँ, गैंडे वाली फिल्म नहीं चली. And people laughed. तो ये सबसे वियर्ड चीज हुई कि मुझे गैंडा बना दिया गया. How to save a situation, please learn from him. चलिए, lovely. So that completes the rapid fire bazooka lightning round. And now I've planned a special segment just for you. So I'm going to give you three lines and you have to say it in a metro style announcement. Oh, okay. Achha. So first line hai, Dishant beta khana khalo. Dishant beta khana khalo. Nahi to maa se jootiyan khani padengi. Whoa. Ab to khana khana hi padega. No one wants to go through that. Great. Second. कृपया करके यहां से दफा हो जाओ. आप सभी से निवेदन है कि कृपया यहां से दफा हो जाओ, नहीं तो मैं स्पीकर से नीचे उतरकर आपके पिछवाड़े में एक लात मारूंगा. Damn, dad is getting savage. Nice. Love it. Last line. ये क्या बकवास शो है, लानत है तुम पे. ये क्या बकवास शो है,
लानत है तुम पे, तुम इतने बड़े वेले हो फिर भी इस शो को देख रहे हो। वाओ, एक गो में आपने मुझे भी डिस कर दिया, ऑडियंसेस को भी डिस कर दिया। लवली, दैट इज कॉल्ड कस्टमर एक्विजिशन माय फ्रेंड्स। बट लवली डैड, थैंक यू सो मच, आपने मेरे लिए टाइम निकाला, इट्स नॉट लाइक यू हैड अ चॉइस। एंड मिलते हैं, मैं आ रहा हूं ऊपर एक साथ, एक लेट्स ओपन अप अ बियर एंड सेलिब्रेट दिस एपिसोड। एंड आई होप ऑल ऑफ यू आल्सो हैड अ गुड टाइम वाचिंग दिस एपिसोड। आई होप यू वर एबल टू लर्न समथिंग, एंड वी विल बी बैक नेक्स्ट वीक with another celebrated professional from the creative media or entertainment industry, and we'll pick his or her brain. Thank you so much. See you next week on Podfast with Dishant. Pin drop.